करा कि 15 संख्याओं का औसत 22 ज्ञात किया गया। ठीक है, बाद में पता चला कि औसत निकालते समय 37 के स्थान पर गलती से 22 लिखा गया है। तो सही औसत क्या है, देखिए तो क्या होगा, सही औसत बराबर क्या हो जाएगा आपका 15 गुने 22 प्लस क्या करेंगे 37 कितना लिखा गया था 22 और बटा क्या करेंगे 15 करेंगे, है ना। कितना आएगा आपका गुना करके तो 330 आएगा ना। आपका कितना आएगा यहाँ पर जी, तो 5 2 7 और एक 15 आ गया, कितना आएगा आपका 15। ठीक है, अब कितना जोड़ेंगे था 300 कितना आएगा जी 45 बटा कितना आ गया 15, काटेंगे तो केवल कटेगा 23 बार कटेगा, है ना। तो कितना सा आ गया आपका 23, यानी उसका सही औसत क्या था 23 ही था।